मुझे पता लगाना है कि चिड़िया का अंडा किसने चुराया है। जल्दी बताओ, क्या तुमने चिड़िया का अंडा चुराया है? अंकल, मैंने नहीं चुराया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। ठीक है, मैं अभी देखता हूँ। अरे इसमें तो बहुत सारी चॉकलेट है। तुम सही कह रहे थे, इसमें चिड़िया का बच्चा नहीं है। अब तुम्हारी बारी। क्या तुमने चिड़िया का अंडा चुराया है? अरे अंकल, मैंने भी चिड़िया का अंडा नहीं चुराया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। ठीक है, मैं अभी देखता हूँ। अरे इसमें तो खिलौना है। तुम सही कह रहे थे, इसमें चिड़िया का बच्चा नहीं है। अब तुम्हारी बारी। लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग बताओ, आपको पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? मम्मी को प्यार करने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में आई लव मम्मी लिख दें। जल्दी बताओ, क्या तुमने चिड़िया का अंडा चुराया है? नहीं तो मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगा। अरे अंकल, हाँ, मैंने ही चिड़िया का अंडा चुरा लिया था, वह मुझे रास्ते में मिल गया।